ईबू शक्ल देखो ना, ऐसे था। धूप में है ये। धूप में आके बैठे हैं। ये तो छोटा वाला इधर है, पीछे की तरफ। वाह कितने सुंदर लग रहे हैं। तो लंबे लंबे आई। ये यहाँ से मुंह निकाल लेंगे क्या? हाय पूची पूची। वेरी गुड, अच्छे लग रहे हो। गुड गुड गुड।